अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स मैं वलीद रज़ा और आपको वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल किचन में जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स आज हम लोग अलीफ किचन में बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार बेकरी स्टाइल चिकन पैटीज लेकिन हम इसमें किसी भी किस्म की पफ पेस्ट्री का इस्तेमाल नहीं करेंगे और भी बहुत ही मज़े के बनते हैं और एक बहुत ही यूनिक रेसिपी है आइए चलते हैं और बिना कोई देर किए ये चिकन पैटीज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे चिकन पैटीज बनाने के लिए सबसे पहले हमने इसकी फिलिंग रेडी कर लेनी है और इसके लिए हमने एक पैन में शामिल कर देना है एक खाने का चम्मच कुकिंग ऑयल और जब ऑयल हल्का सा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें शामिल कर देंगे आधी चाय का चम्मच सफेद जीरा और दो से तीन खाने के चम्मच बारीक चॉप की हुई प्याज और यहाँ पे हमने प्याज को हल्का सा सौते कर लेना है ताकि प्याज हमारी थोड़ी सी नरम हो जाए हमने प्याज को बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करना है तो यहाँ पे प्याज को हमने सौते कर लिया है और देखें प्याज थोड़ा सा नरम हो चुका है अभी हम फ्लेम को करेंगे मीडियम टू लो और इसमें हम शामिल कर देंगे एक खाने का चम्मच मैदा और मैदा शामिल करके हमने इसको लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए फ्राई कर लेना है ताकि मैदे का जो कच्चा पानी है वो खत्म हो जाए जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे मैदे को हमने एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया है अभी हम इसमें शामिल कर देंगे एक कप के जितना दूध और यहाँ पे दूध शामिल करके हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसके साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे दो अदद छोटी सब्ज मिर्चें बारीक चॉप की हुई नमक शामिल करेंगे आधी चाय का चम्मच या हसब ज़रूरत आधी चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे और आप चाहे तो आप अपने जायके के मुताबिक इसमें कुटी हुई लाल मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और यहाँ पे अभी हम इसको मीडियम लो फ्लेम पे ही कुक करेंगे हमारी सॉस थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए तो यहाँ पे हमारी सॉस गाढ़ी हो चुकी है अभी हम इसमें एक कप के जितना उबला हुआ और श्रेड किया हुआ चिकन शामिल करेंगे तो चिकन को अच्छी तरह से बॉयल कर लीजिएगा उसमें थोड़ा सा नमक शामिल कर लीजिएगा और बॉयल करने के बाद आप इसको बारीक बारीक श्रेड कर लीजिएगा और चिकन शामिल करके हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम लो फ्लेम पे कुक करेंगे कि चिकन हमारा सॉस में अच्छे से मिक्स हो जाए और ये गाढ़ा सा हमारे पास एक फिलिंग रेडी हो जाए तो ये देखिए यहाँ पे हमारी चिकन पैटीज के लिए फिलिंग बन के बिल्कुल रेडी है अभी हम इसकी फ्लेम करने के बंद और इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे तो यहाँ पे चिकन पैटीज बनाने के लिए हम पफ पेस्ट्री की जगह पे पराठे का इस्तेमाल करेंगे ये मैंने फ्रोज़न पराठा ले लिया है और अभी आप कोई सा भी कटर ले लीजिए या आप किसी भी ग्लास की मदद से इसको कट कर लेंगे और यहाँ पे कटर या ग्लास को हमने खुशक मैदे में थोड़ा सा डस्ट कर लेना है और पराठे को हमने राउंड राउंड कट कर लेना है ताकि हमारा जो पराठा है वो ग्लास या कटर के साथ चिपके नहीं तो यहाँ पे चिकन पैटीज के लिए मैंने इसकी जो राउंड राउंड टिक्कियाँ हैं वो कट कर ली है और ये जो हमारे पास दो बच गई है पराठे की इसको हम दोबारा से रोल करेंगे और रोल करके हमने दोबारा पैटीज के लिए हमने इसके राउंड पीसेस कट कर लेने हैं तो यहाँ पे इन पैटीज को कट कर लेने के बाद हमने एक अदद अंडा लेके उसको हल्का सा फेंट लेना है और इस अंडे को हमने इन पैटीज के ऊपर ब्रश कर देना है और अंडा ब्रश कर देने के बाद हमने जो इसकी फिलिंग रेडी की थी वो हमने इनके ऊपर रखते जाना है तो बहुत ज्यादा फिलिंग मत रखिएगा क्योंकि जब हम इनको बाइंड करेंगे दूसरी टिक्की ऊपर रख के बंद करेंगे तो फिर ये बंद होने में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा इसलिए आपने बिल्कुल एक मुनासिब साइज लेना है फिलिंग का और वो इसके ऊपर रख के जाना है और यहाँ पे चिकन की फिलिंग रखने के बाद हमने दूसरा पीस उठाना है और इसके ऊपर रख के इसको अच्छी तरह से ऐड को हमने मिला देना है और इसको हम अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि जब हम इनको बेक करेंगे तो ये साइडों से पॉकेट्स खुले नहीं और यहाँ पे हमने सारे चिकन पैटीज इसी तरह रेडी कर लिए हैं और अभी हम कोई सा भी छुरी लेंगे या कटर लेंगे और इनके ऊपर हल्के हल्के से कट्स लगा लेंगे और कट्स लगा लेने के बाद हमने जो अंडा हल्का सा फेंटा था उसको हमने इनके ऊपर ब्रश कर लेना है अंडा लगाने से इन पैटीज के ऊपर बहुत ही खूबसूरत सा कलर आएगा और अंडाल ब्रश कर देने के बाद हमने इनके ऊपर हल्के हल्के से सफेद तिल छिड़क देने हैं और इनको एक बेकिंग ट्रे में अरेंज कर देना है और यहाँ पे अभी हम इन चिकन पैटीज को प्री हीटेड ओवन में बेक करेंगे पंद्रह मिनट के लिए तो मैं यहाँ पे इसको 250 डिग्री सेंटीग्रेड पे पंद्रह से बीस मिनट के लिए बेक कर लूंगा कि ये अच्छे से बेक हो जाएं और इनके ऊपर खूबसूरत सा ब्राउन कलर आ जाए तो मिलते हैं फिर आपसे 15 से 20 मिनट के बाद जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे हमने चिकन पैटीज को 15 से 20 मिनट के लिए बेक कर लिया है और अभी हम इनको निकालेंगे तो यहाँ पे हमने चिकन पैटीज को बना लिया था और अभी हम इनको सर्व कर रहे हैं फ्राइज के साथ और बहुत ही मजे के बनते हैं अभी आपको मैं एक चेक करवाता हूँ तो ये देखे माशाल्लाह बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और अंदर से फिलिंग बिल्कुल जूसी है तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है इसको लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा तो इसके साथ ही अलिफ किचन से वलीद रजा को इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज